आज हमारे पास है ये एंटॉर्क BS6 और भैया मतलब बहुत ज़्यादा परेशान हो रखे BS6 से ये। इसमें तो पहले भैया से ही पूछ लेते, भैया ने कहाँ चेक कराई, थोड़ा एक्सप्लेन करो आप। मैंने बाहर बहुत जगह दिखाई हाँ जी। और इतने इश्यूज थे इसमें, साउंड का इशू ही नहीं जा रहा था। हाँ जी। कहीं पे भी दिखाऊं तो वो यही बोल रहे थे कि इसको ओके। ये कराओ वो कराओ, मतलब कोई एग्जैक्टली जो होना है वो नहीं बता पा रहा था। ओके। तो फिर मैंने यूट्यूब में जैसे मैंने देखा अच्छा। वीडियो इसका, हाँ जी। मतलब मैंने सर्च करा पहले तो हाँ जी। नजफगढ़ में टॉप मैकेनिक का, तो जब सर्च करा तो उसमें आया वीडियो। ओके। फिर मैंने कनेक्ट करा वो जो भाई साहब हैं ओके। उनसे मैंने बात करी, हाँ तो जी। उन्होंने कहा आप आ जाओ। हाँ जी। बट ये है कि अभी मैं फुल सेटिस्फाइड हूँ। हाँ जी। बाकी अब चलेगी तो उसके बाद मैं बताऊँगा आपको कैसा। बट मुझे इसके लिए एग्जैक्टली मिल नहीं रहा था मैकेनिक जो बढ़िया इसको करके दे सके। चलो ठीक है गाइस, जो भाई इसमें जो प्रॉब्लम थी गाड़ी में, इसमें मैग्नेट साइड में प्रॉब्लम थी, जो सेल्फ का बेरिंग होता है वो ख़राब था इसका। साथ ही साथ इसमें क्लच का भी थोड़ा काम था इसमें, वो हो गया है बिल्कुल छोटी ओके हो छोटी गई बहुत है। चीज़ें थी। छोटी छोटी बहुत सारी चीज़ें थी। भैया का अराउंड 5,000 रुपये का बिल हुआ है उसमें, बट भैया का बहुत सारा काम हो गया है इसमें। तो गाइस बिल के साइड से भी मैं बहुत हाँ सेटिस्फाइड हूँ। बिल्कुल ठीक है गाइस, मिलते हैं कुछ नेक्स्ट ऐसी इंटरेस्टिंग थैंक वीडियो यू। में। तो जय हिंद जय भारत, वंदे मातरम। थैंक यू।